હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો એજ્યુકેકનો ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ આઠ વિષય હિન્દીની સ્વાધ્યન પોથીનો પાઠ એક પત્ર એવં ડાયરી પાઠ એકના સ્વાધ્યન પોથીના તમામ પ્રશ્નોના જવાબની અહીં આપણે સમજ મેળવીશું આ વિડીયોનો હેતુ વિદ્યાર્થીઓ માત્ર સરળતાથી સમજીને લખી શકે તે માટેનો છે તેથી વિદ્યાર્થી મિત્રો દરેક પ્રશ્નોના જવાબ વિડીયોમાંથી જોઈને લખવાને બદલે તમારા વિચારો મુજબ જવાબ લખવા પણ જરૂરી છે તો ચાલો શીખીએ પાઠ એક પત્ર એવમ ડાયરી सौप्रथम प्रश्न नंबर एक सही विकल्प के सामने चौरस में सही का निशान कीजिए सवाल नंबर एक पत्र लिखने वाले का पता किस ओर लिखा जाता है जवाब थे बाई ओर लिखा जाता है सवाल नंबर बे अच्छा प्रदर्शन नहीं करने पर खाली जगह पत्र लिखा जाता है अच्छा प्रदर्शन नहीं करने पर आश्वासन पत्र लिखा जाता है सवाल नंबर त्रण स्वास्थ्य अधिकारी को गंदगी के बारे में खाली जगह पत्र लिखा जाता है जवाब थशे प्रार्थना पत्र लिखा जाता है सवाल नंबर चार डायरी लेखन के लिए कौन सी विशेषता सही है जवाब थ से वास्तविकता सही है त्यार बाद, सवाल नंबर पाँच पत्र लेखन के लिए कौन सी बात सही नहीं है जवाब थ से पत्र अधिक लंबा होना चाहिए ऐसी बात सही नहीं है त्यार प्रश्न नंबर एक ब पत्र लेखन के संबंध में सही जोड़ मिलाइए यहाँ से अविभाग ने ब विभाग साथ जोड़वा पहलू है मित्र को पत्र लिखने समय क्या संबोधन होगा तो जवाब थ सात नंबर नो प्रिय मित्र होगा सवाल नंबर बे जन्मदिन की बधाई पर लिखा गया पत्र तो जवाब थ से बधाई पत्र त्रण प्रार्थना पत्र में संबोधन क्या होगा जवाब थे पांच मान्यवर महोदय चार पुस्तक विक्रेता को लिखा गया पत्र जवाब थे एक व्यवसायिक पत्र पांच गुरुजी को लिखे पत्र में समाप्ति पर क्या लिखा जाएगा बे आपका आज्ञाकारी शिष्य लिखा जाएगा त्यार प्रश्न नंबर एक का पाठ्यपुस्तक के पेज नंबर एक से पाँच पर दिए गए पत्रों के आधार पर कोष्टक में उत्तर लिखिए अँ पत्र का प्रकार संबोधन किसको लिखा किसने लिखा किसके बारे में लिखा पत्र लिखने का वाले का पता निमंत्रण पत्र में संबोधन लिखी शक प्रिय मित्र किसको लिखा तो तुम्हारे मित्र नाम लिखवा है किसको लिखा तो स्नेहल ने लिखा किसको लिखा साहिल शाह को लिखा किसके बारे में लिखा जन्मदिन के निमंत्रण के बारे में लिखा पत्र लिखने वाले का पता नब्बे बुध नगर सोसाइटी लिंबायत सूरत त्यारबाद बीजू है बधाई पत्र तो तमाम संबोधन है मित्र किसको लिखा साहिल को किसने लिखा तो स्नेहल ने जन्मदिन की बधाई के बारे में शांति सदन रावपुर बड़ौदा त्यार्द त्रण आश्वासन पत्र है संबोधन में प्रिय सखी किसको लिखा जागृति किसने लिखा तो अवनि ने किसके बारे में लिखा खेल महाकुंभ में अच्छा प्रदर्शन करने के बारे में आश्वासन देने के लिए पत्र लिखने वाले का पता मातृछाया स्टेशन रोड कालूपुर अहमदाबाद त्यारबाद चार प्रार्थना पत्र संबोधन से आदरणीय गुरुदेव आचार्य महोदय को लिखा गया है मनोज पटेल ने लिखा है शादी के लिए शाला अवकाश के बारे में लिखा है देसाई फलिया भावनगर लिखा है पाँच अनुमति पत्र पूज्य पिताजी पिताजी को लिखा है रमेश ने लिखा है प्रवास में जाने की अनुमति के बारे में लिखा है पता है जीवन भारती छात्रालय स्टेशन रोड दाहोद कार्यालय पत्र संबोधन मान्यवर किसको लिखा स्वास्थ्य अधिकारी को सुरेश भाई परमार ने लिखा सोसाइटी में गंदगी हटाने के बारे में गायत्री मोहल्ला बड़ौदा सात व्यवसायिक पत्र छे व्यवस्थापक को लिखा गया है गजानन पुस्तकालय प्रीति शाह ने लिखा पुस्तक भेजने के बारे में शांति भवन एम जी रोड राजकोट प्रश्न नंबर बे प्रश्नों के उत्तर लिखिए एक वी पी पी का मतलब क्या होता है वैल्यू पेबल पोस्ट का मतलब है एक प्रकार की डाक सेवा जिसमें भेजने वाला व्यक्ति को प्राप्तकर्ता को भुगतान करने की आवश्यकता नहीं होती है बल्कि भेजने वाला व्यक्ति ही डाक के लिए भुगतान करता है बे पत्र लेखन के लिए दो महत्वपूर्ण बातें लिखिए एक पत्र अधिक लंबा न हो और उसमें आवश्यक बातें ही लिखी हो पत्र में बोलचाल की सरल भाषा का प्रयोग करना चाहिए तरण पत्र दूसरों तक कैसे पहुँचते हैं हम जो पत्र लिखते हैं वे पत्र पेटी में डालते हैं डाक्या उन्हें डाकघर ले जाता है डाकघर से उन पत्रों को पते के अनुसार रेल द्वारा वहां के डाकघरों में भेजा जाता है वहां से फिर वे पत्र स्थानीय पते के अनुसार डाकिया द्वारा हम तक पहुंचाए जाते हैं चार कोड नंबर लिखना बहुत ज़रूरी क्यों है पिन कोड नंबर लिखना जरूरी है क्योंकि यह डाक विभाग को पत्र या पैकेज को सही पते पर पहुंचाने में मदद करता है पिन कोड एक छह अंकों का नंबर होता है जो भारतीय डाक विभाग द्वारा हर शहर कस्बे और गांव को दिया जाता है पांच पिन नंबर का मतलब क्या होता है आपके गांव का पिन नंबर लिखिए पिन नंबर का मतलब होता है पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर यह एक छह अंकों का नंबर होता है जो भारतीय डाक विभाग द्वारा हर शहर कस्बा और गांव को दिया जाता है मेरे गांव का पिन नंबर है छत्तीस डबल जीरो जीरो वन है नंबर बे ब डायरी से संबंधित प्रश्नों के उत्तर लिखिए एक डायरी के लिए हिंदी में किन किन शब्दों का प्रयोग किया जाता है डायरी के लिए हिंदी में दैनंदिनी दैनिकी आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है सवाल नंबर बे डायरी कितने कितने दिनों की लिखी जाती है डायरी प्रतिदिन लिखी जाती है अथवा साप्ताहिक पाक्षिक या मासिक भी हो सकती है सवाल नंबर त्रण डायरी लेखन करते समय किन किन बातों से बचना चाहिए डायरी लेखन करते समय आलोचना टीका टिप्पणी बनावटीपन काल्पनिकता चित्रात्मकता अनावश्यक विस्तार से बचना चाहिए चार डायरी लेखन में किन बातों का स्पष्ट उल्लेख होना चाहिए डायरी लेखन में स्थान स्थिति घटना या तथ्य का स्पष्ट रूप से उल्लेख होना आवश्यक है पाँच डायरी और आत्मकथा में क्या अंतर है डायरी और आत्मकथा दोनों ही व्यक्तिगत लेखन के रूप है लेकिन इसमें कुछ मुख्य अंतर है डायरी में व्यक्ति अपने दैनिक जीवन के अनुभवों विचारों और भावनाओं को लिखता है आत्मकथा में व्यक्ति अपने जीवन की कहानी को विस्तार से लिखता है जिसमें महत्वपूर्ण घटनाएं, अनुभव और, और उपलिया शामिल होती है डायरी से हम क्या जान सकते हैं डायरी ही ऐसा दस्तावेज है जिसे पढ़कर किसी व्यक्ति के जीवन के पिछले अनुभवों तथा घटनाओं की जानकारी वह भी संबंधित व्यक्ति के शब्दों में प्राप्त की जा सकती है प्रश्न नंबर क एक अगर आपको मोबाइल फोन पर अपने मित्र को एसएमएस द्वारा बधाई संदेश भेजना है तो आप क्या लिखोगे मेरे प्यारे राम आंतर विद्यालयीन वक्तृत्व स्पर्धा में प्रथम आने पर ढेर सारी बधाइया अपनी ओर से मैं टाइटन घड़ी भेज रहा हूँ अब तो पार्टी में ही मिलेंगे अभिनंदन तुम्हारा मित्र निखिल आ रीते तुम्हें तुम्हारा मित्र ने लिखी सको छो बे अपने इस बार छुट्टियों में क्या क्या किया यह अपने मित्र को कंप्यूटर ईमेल द्वारा बताना है तो आप क्या लिखोगे सौप्रथम सरनामू प्रेमकुंज स्टेशन रोड अहमदाबाद पंद्रह नवंबर 2024 प्रिय अविनाश इस बार हमने छुट्टियां अहमदाबाद में ही बिताने का निर्णय किया था इसलिए मुझे इस अवकाश का उचित ढंग से उपयोग करना था मैं नित्य प्रातः प्रातःकाल व्यायामशाला जाता था वहाँ तरह तरह के व्यायाम के साथ साथ योग का भी अभ्यास करता था दोपहर को भोजन के बाद कुछ समय दूरदर्शन देखता था अपराह्न में साइकिल पर बैठ कर मैं कंप्यूटर क्लास में जाता था शाम को वहीं से हमारी दुकान पर आता था और आठ बजे पिताजी के साथ घर लौटता था रात को दूरदर्शन देखता था या बहन के साथ कैरम या चेस खेलता था इस तरह छुट्टी के दिन कब बीत गए इसका पता ही नहीं चला तुम्हारा मित्र सौरभ प्रश्न नंबर त्रन अ પ્રારૂપ કે આધાર સ્વાસ્થ્ય અધિકારીકો કો શિકાયતી પત્ર લખીએ અહીંયા છે પ્રારૂપને આધારે સ્વાસ્થ્ય અધિકારીને શિકાયતનો પત્ર લખવાનો છે આર્ય સખિયા રામેશ્વર સોસાયટી રાજકોટ અહીં તમારે તમારું સરનામું લખવાનું છે દિનાંકમાં તારીખ લખવાની છે પાંચ બાર બે હજાર ચોવીસ મેં લખી છે પ્રતિ સ્વાસ્થ્ય અધિકારી શ્રી જિલ્લા રાજકોટ તમારે તમારા જિલ્લાનું જે સરનામું લખ્યું હોય તેના જિલ્લાનું નામ લખવાનું છે વિષય છે ખાદ્ય પદાર્થો મેં મિલાવટકી શિકત मैं आर्य सखिया रामेश्वर सोसाइटी में आपको यह पित्र लिख रहा हूँ मैं अपने क्षेत्र में खाद्य पदार्थों में मिलावट की समस्या के बारे में शिकायत करना चाहता हूँ इस समस्या के कारण लोगों के स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है मैंने पहले भी इस समस्या के बारे में स्वास्थ्य विभाग को सूचित किया था लेकिन अभी तक कोई कार्यवाही नहीं हुई है अतः મેં આપસે અનુરોધ કરતા હું કે સમસ્યા કા સમાધાન કરને કે લીધે તુરંત કાર્યવાહી કરે મેં આપકા આભારી રહુંગા ધન્યવાદ આર્ય સખિયા રામેશ્વર સોસાયટી રાજકોટ આ રીતે તમે લખી શકો છો ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર ત્રણ બ બીમારી કે કારણ અવકાશ કે લી કક્ષા શિક્ષક કો પત્ર લીખીએ અહીંયા સૌપ્રથમ સરનામું લખવાનું છે તમે તમારું સરનામું લખી શકો છો અને તમારું ધોરણ લખી શકો છો અને તારીખ લખશો કલ શામ મુજે જોર કી ઠંડ લગ બુખાર આ ગયા डॉक्टर को दिखाया उन्होंने बताया कि यह मलेरिया बुखार है और इसका कुछ दिन तक ढंग से उपचार करना होगा स्वस्थ होने पर मैं कम से कम एक सप्ताह तो लग ही जाएगा अतएव आपसे प्रार्थना है कि मुझे एक सप्ताह का अवकाश प्रदान करें इस बीच मेरी पढ़ाई का जो नुकसान होगा मैं स्वस्थ होते ही पूर्ति कर लूँगा आपका आज्ञाकारी शिष्य आर्यसख्या कक्षा आठ बी प्रश्न नंबर तरण क ग्रीष्म की छुट्टियों में अपने मित्र को अपने गांव आमंत्रित करने हेतु पत्र लिखिए आर्य आर्यसख्या रामेश्वर सोसायटी राजकोट आवरी अहियाँ तुम्हारे तुम नाम तुम सरनामू और तारीख लिखवानी है प्रिय मित्र जियान मैं आशा करता हूँ कि तुम अच्छे हो गए मैं तुम्हें ग्रीष्म की छुट्टियाँ में अपने गाँव आमंत्रित करना चाहता हूँ मेरा गांव बहुत ही सुंदर और शांत है जहां तुम्हें प्रकृति की सुंदरता का अनुभव होगा मेरे गांव में तुम्हें बहुत सारे आकर्षक स्थल देखने को मिलेंगे जैसे कि नदी झील और हरे भरे खेत तुम्हें यहाँ के स्थानीय लोगों से भी मिलने का मौका मिलेगा जो बहुत ही मेहमान नवाज है मैं तुम्हें अपने घर पर रहने के लिए आमंत्रित करता हूँ जहाँ तुम्हें सभी सुविधाएँ मिलेगी मेरी माँ तुम्हारे लिए स्वादिष्ट भोजन बनाएगी जो तुम्हें बहुत पसंद आएगा तुम्हारे आने की तारीख और समय के बारे में मुझे बताना मत भूलना मैं तुम्हारे लिए स्टेशन या बस स्टॉप पर आकर तुम्हें लेने आऊँगा मैं तुम्हारे आने का इंतजार कर रहा हूँ जल्दी आओ और मेरे गाँव की सुंदरता का अनुभव करो तुम्हारा मित्र आर्य सकिया त्यारबाद प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित विषय पर डायरी लिखिए एक अपने किसी एक दिन के अनुभव का विवरण कीजिए यहाँ से अहमदाबाद 16 अक्टूबर 2024 कल अक्टूबर थी नवरात्रि का पहला दिन एक तरफ मन में उमंग और दूसरी तरफ चिंता थी उमंग इस बात की थी कि डांडिया रास देखने खेलने को मिलेगा वाद्यों की मधुर धुनें कानों में रस खेलेंगी चिंता इस बात की थी कुछ ही दी दिनों में प्रथम सत्र की परीक्षाएं होने वाली थी पहला प्रश्न पत्र अंग्रेजी का था पता नहीं इस बार के प्रति मुझे क्यों अरुचि थी थोड़ी तैयारी की थी पर बहुत काम बाकी था चिंता न कर क्या सब कुछ अम्बा मैया पर छोड़कर निश्चित हो गया सवाल नंबर बे पाठशाला में आज का दिन दिनांक बा, पंद्रह बार 2024 आज का दिन मेरे लिए बहुत ही रोमांचक और यादगार था मैं अपनी पाठशाला में गया और वहाँ पर मैंने बहुत सारी नई चीज़ें सीखी। सुबह की प्रार्थना के बाद हमारे शिक्षक ने हमें एक नए विषय के बारे में बताया वह विषय था विज्ञान और प्रौद्योगिकी हमारे शिक्षक ने हमें बताया कि कैसे विज्ञान और प्रौद्योगिकी के बारे में जीवन को आसान बना दिया है इसके बाद हमने अपने गणित के पाठ को सीखा हमारे शिक्षक ने हमें गणित के नए सूत्रों के बारे में बताया और हमने उन्हें अभ्यास किया दोपहर के भोजन के बाद हमने अपने खेल के पाठ को सीखा हमने फुटबॉल खेला और मैंने अपने दोस्तों के साथ बहुत मज़ा किया आज का दिन मेरे लिए बहुत ही अच्छा था मैंने बहुत सारी नई चीज़ें सीखी और मैंने अपने दोस्तों के साथ बहुत मज़ा किया आज के दिन की सबसे अच्छी बात यह थी कि मेरे शिक्षक ने मुझे एक पुरस्कार दिया उन्होंने मुझे बताया कि मैंने अपने पाठों में बहुत अच्छा काम किया है और मुझे और मुझे उसके लिए पुरस्कार दिया जा रहा है आज का दिन मेरे लिए बहुत ही यादगार था मैं इस दिन को कभी नहीं भूलूंगा प्रश्न नंबर पाँच निम्नलिखित परिच्छेद का मातृभाषा में अनुवाद कीजिए अँ एक फकरो आपेलो है ये फकराना नो એ ફકરાનો આપણે ગુજરાતી ભાષામાં એટલે કે માતૃભાષામાં અનુવાદ કરવાનો છે તો આપેલા ફકરાને માતૃભાષામાં અનુવાદ કરી આ રીતે લખી શકાય આજ તારીખ દસ ઓગસ્ટ બે હજાર અગિયાર રાત્રે ઊંઘ આવતી નહોતી આનંદનો પાર નહોતો ક્યારે સવાર પડે તેની રાહ જોતો હતો સ્કૂલમાંથી પર્યટનમાં જવાના આનંદની કલ્પના કરતાં કરતાં મને ઊંઘ આવી ગઈ વહેલી સવારે ચાર વાગે એલાર્મ વાગ્યું અને મમ્મીનો અવાજ સંભળાયો રાકેશ ઉઠ ચાર વાગી ગયા હું આનંદ અને ઉત્સાહથી ઉઠ્યો મનમાં ડર પણ હતો કે ગુરુજી ધમકાવે નહીં સ્નાન વગેરે પતાવે સ્કૂલે પહોંચો બધા સાથીઓ આવી પહોંચ્યા હતા ગુરુજીએ સૌને બસમાં બેસાડ્યા અને અમે પર્યટન માટે નીકળી પડ્યા ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર અ પ્રશાસકીય શબ્દકો પડકાર સમજીએ હિન્દી અને ગુજરાતી આપેલું છે એક પ્રશાસન તો વહીવટ થશે પંજીકરણ તો નામાંકન થશે તહસીલ તો તાલુકો થશે સમાહર્તા તો કલેક્ટર થશે લિપિક તો કારકુન થશે લેખપાલ તો હિસાબની प्रश्न नंबर छह ब ऊपर दिए गए प्रशासकीय शब्दों का वाक्य प्रयोग कीजिए एक प्रशासन तो पूर्व सूचना मिलने पर भरी प्रशासन ने कोई सक्रियता नहीं दिखाई बे पंजीकरण कॉलेज में प्रवेश लेने के लिए छात्रों को पहले पंजीकरण करना होता है तरण तहसील हमारी तहसील का नाम जस्तन है चार समाहर्ता जिले के समाहर्ता ने आपत्तिग्रस्त विस्तार की मुलाकात ली પાંચ લિપિક મોહન કે ભૈયા લિપિક કી નોકરી કરતે હે છ લેખપાલ રાહુલ કો નઈ કંપની મેં લેખપાલ કી નોકરી મિલી આ રીતે તમે તમને મનગમતા બીજા કોઈ વાક્ય બનાવી પણ લખી શકો છો અહીં આપણા પાઠ એકના પ્રશ્નોના જવાબ પૂર્ણ થાય છે વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ આઠની હિન્દી વિષયની સ્વાધ્યન પોથીના તમામ પાઠના પ્રશ્નોના જવાબના વિડીયો આપણી ચેનલ પર ઉપલબ્ધ છે જે તમે ધોરણ આઠ હિન્દી સો અધ્યન પોથી નામના પ્લેલિસ્ટમાંથી મેળવી શકો છો પ્લેલિસ્ટની લિંક વિડીયોના ડિસ્ક્રિપ્શનમાં પણ આપેલી છે થેન્ક યુ દોસ્તો એજ્યુકેકનો ચેનલ તરફથી વિડીયો નિહાળવા બદલ આપનો આભાર આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એજ્યુકટેકનો અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો આભાર દોસ્તો